अस्सलामुअलैकुम। गुड मॉर्निंग विद्यार्थी मित्रों। जेकेएम बीपीएस ऑनलाइन शिक्षण में आपनु हार्दिक स्वागत है। धोरण 2 तारीख 24/11/2020 वार बुधवार। विषय अंग्रेजी। विद्यार्थी मित्रों अंग्रेजी चौपड़ी काढ़ो, साथे नोटबुक पण काढ़ो, पेन्सिल रबड़। बराबर विद्यार्थी मित्रों अंग्रेजी में पाना नंबर 26 खोलो। तमने खबर है ने गई काले आपणे पाठ 6 की शुरुआत करी हती, एमां आपणुं अर्धुं पूरुं थई गयुं हतुं। बराबर अने अर्धुं बाकी छे। तो पाठ 6 नुं नाम शुं छे? तो साउंड्स ऑफ एनिमल्स एंड बर्ड्स। बराबर एटले के प्राणीओ अने पक्षीओना अवाजो। विद्यार्थी मित्रों नोटबुक में नवुं पानुं खोलो, आजनी तारीखवार लखो, उपर हेडिंग मारो। बराबर अने टीचर समजावता जाए तेम तमारे नोटबुक में लखता जवानुं छे। चलो जोईए। गई काले આપણું કોક સુધી કમ્પ્લીટ થઈ ગયું હતું। બરાબર આજે આપણે ડકથી એટલે કે બતકથી શરૂઆત કરીશું। તો ચિત્રમાં તમને શું દેખાય છે? બતક। બરાબર તો બતકને શું કહેવાય ઇંગ્લિશમાં? ડક, DUCK ડક। બરાબર હવે ડક કેવો અવાજ કરે વિદ્યાર્થી મિત્રો? ક્વેક ક્વેક ક્વેક। બરાબર એવો અવાજ કરે ને। चलो तो हवे आ क्वेक है एनी स्पेलिंग शू है? तो QUACK क्वेक। हवे विद्यार्थी मित्रों तमने रंगीन अक्षरों में आपेलू है पाछळ एस साथे। हवे गई काले मैं तमने समझावेलू कि एस केम लगाड़ेलू है, कारण के बहुवचन में स्पेलिंग आपेली है। बराबर हवे ज्यारे बोले छे बतक त्यारे क्वेक एम करीने बेसी नथी रहेतो। बराबर ए एक बे वार सळंग बोले छे एटले अहींया तमने बहुवचन में आपेलू है क्वेक्स। बराबर QUACKS क्वेक्स। बराबर हवे जे क्वेक है ए क्वेक ने गुजराती में शू कहेवाय? तो बतकनो अवाज। शू कहेवाय गुजराती में? बतकनो अवाज। चलो विद्यार्थी मित्रों गई काले आपणे एक ज लाइन में लखेलू याद है ने तमने? एवी ज रीते तमारे एक ज लाइन में एक ज वार लखवानुं छे। चलो लखो। स्पेलिंग बोलीने व्यवस्थित सारा अक्षरे जोईने लखवानुं छे। टीचरनी साथे साथे बोलीने लखता जाओ। तो DUCK डक डैश QUACKS क्वेक्स। बराबर कौंस में क्वेक डैश बतकनो अवाज कौंस पूरो। विद्यार्थी मित्रों एक ज लाइन में लखजो। बराबर चलो आ लखाई गयुं। तो आगळ बीजू छे हेन। शू छे? हेन। हेन एटले के मरघी। जुओ हेननी स्पेलिंग शू छे? तो HEN हेन। HEN हेन। बराबर हवे जे हेन छे ए केवो अवाज करे छे? क्लक क्लक क्लक। बराबर हवे पाछळ एस आपेलू छे एटले शुं आवशे? क्लक्स। हवे क्लकनी स्पेलिंग शू छे? तो CLUCKS क्लक्स ने एम छे क्लक्स CLUCK। बराबर हवे आ जे क्लक छे एने गुजराती में शू कहेवाय? तो मरघीनो अवाज। शू कहेवाय? मरघीनो अवाज। चलो विद्यार्थी मित्रों डक लख्યું ने हवे एनी नीचे तमारे लखवानुं छे हेन। बराबर HEN हेन डैश क्लक्स CLUCKS क्लक्स कौंस में क्लक डैश मरघीनो अवाज कौंस पूरो। बराबर विद्यार्थी मित्रों आ तमारे नोटबुक में लखवानुं छे। चलो आगळ त्रीजू छे डव। शू छे? डव DOVE डव। डव एटले के कबूतर। विद्यार्थी मित्रों पिजियन ने पण कबूतर कहेवामां आवे छे। चलो डव DOVE डव। डव एटले के कबूतर। चलो हवे केवो अवाज करे छे? तो कू कू कू। बराबर पाछळ अहींया एस आपेलू छे एटले के शुं वंचाशे आने? कूज COOS कूज। बराबर पण एम छे कू कू। बराबर हवे आ जे कूकू करे छे एने शुं कहेवाय गुजराती में? घू घू करवू। शुं कहेवाय गुजराती में? घू घू करवू। बराबर चलो हवे आपणे एने नोटबुक में लखीए। तो DOVE डव डैश कूज COOS कूज कौंस में कू डैश घू घू करवू कौंस पूरो। बराबर विद्यार्थी मित्रों एक ज लाइन में लखजो। फरी पाछी सूचना आपू छूँ एक ज लाइन में व्यवस्थित सारा अक्षरे स्पेलिंग में भूल कर्या वगर लखजो। बराबर चलो आगळ
चलो शू देखाय छे तमने आ सिंह सिंह देखाયું ने तो सिंह ने शू कहेवाय इंग्लिश में लायन शू कहेवाय लायन बराबर। तो लायन ની સ્પેલિંગ શું છે અહીંયા જુઓ LION લાયન LION લાયન बराबर। चलो ए जे लायन है एक अवाज करे छे तो रोअर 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 बराबर एवो अवाज करे छे। हवे अहींया जुओ रोअर नी स्पेलिंग आपेली छे साथे एस पण आपेलुं छे एटले आने वंचाशे रोअर्स शुं वंचाशे रोअर्स बराबर। चलो एनी स्पेलिंग वांचीए तो ROARS रोअर्स ROARS रोअर्स। विद्यार्थी मित्रों टीचरनी साथे साथे बोलजो एटले तमने खबर पड़शे बराबर। चलो तो रोअर्स ने शुं कहेवाय गुजराती में गर्जना करवी शुं कहेवाय गर्जना करवी बराबर। चलो हवे नोटबुक में लखो LION लायन डैश रोअर्स ROARS रोअर्स काउंस में रोअर डैश गर्जना करवी काउंस पूरो बराबर। विद्यार्थी मित्रों चलो आगळ शुं आपेलुं छे तमने आ घोड़ो शुं आपेलुं छे घोड़ो बराबर। तो घोड़ा ने शुं कहेवाय हॉर्स शुं कहेवाय हॉर्स बराबर। चलो जुओ हॉर्स नी स्पेलिंग HORSE हॉर्स हॉर्स एटले के घोड़ो। चलो हवे घोड़ो कई रीते अवाज काढे तो ने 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 बराबर। अहींया एस आपेलुं छे एटले वंचाशे नेज नेज बराबर। चलो जे नेई आपेलुं छे एनी स्पेलिंग शुं छे तो NEIGH ने। हवे एस आपेलुं छे एटले वंचाशे नेज NEIGHS नेज बराबर। चलो हवे जे नेई अवाज छे एने गुजराती में शुं कहेवाय जे घोड़ो अवाज काढे छे एने गुजराती में शुं कहेवाय तो हणहणवू शुं कहेवाय हणहणवू बराबर। चलो हवे नोटबुक में लखीए तो HORSE हॉर्स डैश नेज NEIGHS नेज काउंस में नेई डैश हणहणवू काउंस पूरो बराबर। लखाई गयुं विद्यार्थी मित्रों। आगळ आ शुं छे हाथी हाथी छे ने। चलो हाथी ने शुं कहेवाय एलिफंट शुं कहेवाय हाथी ने एलिफंट बराबर। चलो एलिफंट नी स्पेलिंग बोलीए तो ELEPHANT ELEPHANT एलिफंट एलिफंट एटले हाथी बराबर। एलिफंट एटले हाथी। चलो हाथी केવો अवाज करे तो ट्रम्पेट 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 बराबर एवो अवाज काढे। हवे जे ए अवाज काढे छे तो एने गुजराती में शुं कहेवाय हाथीनो अवाज शुं कहेवाय हाथीनो अवाज। हवे जे ट्रम्पेट ने स्पेलिंग शुं छे तो TRUMPET पाछळ एस आपेलुं छे एटले एस TRUMPETS ट्रम्पेट्स TRUMPETS ट्रम्पेट्स बराबर। एम छे ट्रम्पेट ट्रम्पेट ने गुजराती में कहेवाय हाथीनो अवाज बराबर। चलो नोटबुक में लखीए तो एलिफंट ELEPHANT एलिफंट डैश ट्रम्पेट्स TRUMPETS ट्रम्पेट्स काउंस में ट्रम्पेट डैश हाथीनो अवाज काउंस पूरो बराबर। विद्यार्थी मित्रों स्पेलिंग बोलीने लखजो तो तमने खबर पड़े बराबर अने भूल न थाय। चलो ध्यानथी लखजो आगळ शुं छे आ बकरी शुं छे बकरी बराबर। चलो तो बकरी ने शुं कहेवाय इंग्लिश में गोट शुं कहेवाय गोट। तो गोट नी स्पेलिंग शुं छे GOAT गोट GOAT गोट बराबर। चलो तो गोट केવો अवाज करे ब्लीट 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 बराबर।
હવે જે અવાજ કાઢે છે એને ગુજરાતીમાં શું કહેવાય? તો બે બે કરવું. શું કહેવાય ગુજરાતીમાં? બે બે કરવું. હવે જે બ્લીડ છે એની સ્પેલિંગ શું છે? તો BLEAT, બ્લીડ, અને પાછળ એસ આપેલું છે એટલે સ્પેલિંગ તમને બહુવચનમાં આપેલી છે એટલે વંચાશે બ્લીડ્સ. BLEATS, બ્લીડ્સ. બરાબર. ચલો નોટબુકમાં લખીએ તો ગોટ, GOAT, ગોટ ડેશ બ્લીડ્સ, BLEATS, બ્લીડ્સ, કૌંસમાં બ્લીડ ડેશ બે બે કરવું, કૌંસ પૂરો. બરાબર. વિદ્યાર્થી મિત્રો, તમને ખબર છે બકરી કેવો અવાજ કરે છે? બરાબર. એને શું કહેવાય ઇંગ્લિશમાં? બ્લીટ. શું કહેવાય? બ્લીટ. બરાબર. ચલો વિદ્યાર્થી મિત્રો, આજે આપણે પાઠ 6 ની અહીંયા સમજૂતી પૂરી થાય છે. બરાબર. હવે આવતીકાલથી આપણે ફન ટાઈમનો અભ્યાસ કરીશું. અલ્લાહ હાફિઝ.